महाकवि दिनकर की विशेषता है उनका वीर रस। वो जाने जाते हैं अपनी ओजस्वी रचनाओं के लिए, जैसे रश्मिरथी कर्ण की कथा, जैसे परशुराम की प्रतीक्षा, जैसे समर शेष है। लेकिन आज उनकी जयंती के इस अवसर पर मैं आपको दिखाने जा रही हूँ उनका एक दूसरा रूप, उनकी लेखनी की कोमलता, नज़ाकत से भरी हुई उनकी एक मीठी सी रचना, बालिका से वधू। इस कविता में एहसास है उस बालिका का, उस नन्ही कली का जो अभी पूर्णतः विकसित भी नहीं हुई है, लेकिन रातों रात एक सर्वगुण संपन्ना स्त्री बनकर एक परिवार का दायित्व संभालने के लिए तैयार है। इस कविता में वेदना है उन माता पिता की जिनके हृदय का टुकड़ा उनसे जुदा हो रहा है, और साथ ही साथ इसमें आशीर्वाद भी है स्वयं दिनकर जी का उसके मंगलमय जीवन के लिए। तो चलिए सुनते हैं बालिका से वधू। माथे में सिंदूर पर छोटी दो बिंदी चमचम सी, पपनी पर आंसू की बूंदे मोती सी शबनम सी। पपनी यानी बरौनी, पलकों पर आंसू की बूंदें शबनम सी ओस के समान। लदी हुई कलियों से मादक टहनी एक नरम सी, यौवन की बिनती सी भोली गुमसुम खड़ी शर्म सी। बिल्कुल दुल्हन की तरह एक टहनी, नाजुक सी टहनी जो कलियों से लदी होती है, झुक जाती है शर्मा कर। पीला चीर कोर में जिसके चकमक गोटा जाली, चली पिया के गांव उम्र के 16 फूलों वाली। पी चुप के आनंद उदासी भरे सजल चितवन में, आंसू में भीगी माया चुपचाप खड़ी आंगन में। पी चुप के आनंद, देखिए कितना खूबसूरत वर्णन है यहाँ कि उसके भीतर जो आनंद है, जो खुशी है, उसे उसने चुपके से छुपा लिया है अपनी आँखों के भीतर, और बाहर आ रहा है तो क्या, सजल चितवन भीगी पलकें। आँखों में दे आँख हेरती हैं उसको जब सखियाँ, मुस्किया जाती मुख पर हंस देती रोती अखियाँ, पर समेट लेती शर्मा कर बिखरी सी मुस्कान। मिट्टी उकसाने लगती है अपराधिनी समान। तो सखियों की छेड़छाड़ से मुस्कुराहट तो आ जाती है, लेकिन तुरंत ही उस मुस्कुराहट को समेट लेती है एक अपराधिनी के समान, जैसे मुस्काकर उसने कोई गुनाह कर दिया। भीग रहा मीठी उमंग से दिल का कोना कोना, भीतर भीतर हंसी देख लो बाहर बाहर रोना। तू वह जो झुरमुट पर आई हंसती कनक कली सी, तू वह जो फूटी शराब की निर्झरनी पतली सी। विश्वास नहीं होता तुझे आज इस गुमसुम रूप में देखकर कि तू वही कल की हंसती खेलती कनक कली है, पतली सी वो शराब की निर्झरनी है। तू वह रच कर जिसे प्रकृति ने अपना किया सिंगार, तू वह जो धूसर में आई सुबज रंग की धार। प्रकृति खुद तुझे बनाकर अपने ऊपर फूली नहीं समा रही है, अपना श्रृंगार कर लिया है उसने तेरे रूप से, और संसार भर के हर धूल धूसरित मटमैले ऊसर में तू हरियाली की बहार बनकर आई है। अपने सुबज रंग से चमका दिया है तूने पृथ्वी को। माँ की ढीठ दुलार पिता की ओलजवंती भोली, ले जाएगी हिय की मणि को अभी पिया की टोली। विदा का समय नज़दीक है, बारात दरवाजे पर है, तो बस इस दिल के टुकड़े को, इस हृदय के अनमोल रत्न को बहुत शीघ्र
पिया की टोली ले जाने वाली है। कहो कौन होगी इस घर की तब शीतल उजियारी, किसे देख हंस हंस कर फूलेगी सरसों की क्यारी। ये माता पिता की वेदना है। वृक्ष रीझ कर किसे करेंगे पहला फल अर्पण सा, झुकते किसको देख पोखरा चमकेगा दर्पण सा। पोखरा यानी तालाब, पोखर, जिसका पानी जब तू झुककर उसमें अपना चेहरा देखती थी तो दर्पण सा वो चमक उठता था। अब किसकी प्रतीक्षा करेगा वो पोखरा। किसके बाल ओज भर देंगे खुलकर मंद पवन में, पड़ जाएगी जान देख कर किसको चंद्र किरण में। चंद्र किरण में भी जो जान डाल देती है और जिसके बाल जब लहराते हैं तो पवन भी ओजस्वी हो जाती है। अब उसके बिना ये सब कैसे मुस्कुराएंगे। मह मह कर मंजरी गले में मिल किसको चूमेगी, कौन खेत में खड़ी फसल की देवी सी झूमेगी। बनी फिरेगी कौन बोलती प्रतिमा हरियाली की, कौन रूह होगी इस धरती फल फूलों वाली की। हंस कर हृदय पहन लेता जब कठिन प्रेम जंजीर, खुल कर तब बजते न सुहागन पाँव के जंजीर। तो माता पिता का दुख ये है कि वो लौट के भी आएगी तो अब वो बदल जाएगी, क्योंकि अब उसके पैरों में प्रेम की जंजीर बंध जाएगी। और फिर जब उस हृदय में पनप उठेगा प्रेम प्रियतम का, तो बस वो झनकार भी शांत हो जाएगी। कुछ खनक होगी तो रुक रुक कर, डर डर कर। घड़ी गिनी जाती जब निश दिन उंगली की पोरों पर, प्रिय की याद झुलाती है सांसों के हिंडोरों पर। सांसों में भी प्रिय की याद ही झूलेगी और उंगलियों पे एक एक दिन गिना जाएगा लौटने के लिए। पलती है दिल का रस पीकर सबसे प्यारी पीर, बनती है बिगड़ती रहती पतली में तस्वीर। पड़ जाता चस्का जब मोहक प्रेम सुधा पीने का, सारा स्वाद बदल जाता है दुनिया में जीने का। मंगलमय हो पंथ सुहागन यह मेरा वरदान, हर सिंगार की टहनी से फूले तेरे अरमान। इसके बावजूद माता पिता का आशीर्वाद तो हमेशा ही बना रहता है। वो जानते हैं कि उसी में उसका सुख है और उसी में उनका भी सुख है। जगे हृदय को शीतल करने वाली मीठी पीर, निज को डुबो सके निज में मन हो इतना गंभीर। छाया करती रहे सदा तुझको सुहाग की छाह, सुख दुख में ग्रीवा के नीचे रहे पिया की बाह। पल पल मंगल लग्न जिंदगी के दिन दिन त्योहार, उनका प्रेम फूट कर हो आंचल में उजली धार। तो सदा सुहागन बनी रहे, सदा पिया की बाह का सहारा उसे मिलता रहे। बस यही आशीर्वाद है माता पिता का हमेशा अपनी संतान के लिए। वो चाहते हैं कि हर घड़ी एक शुभ मुहूर्त हो, हर दिन एक त्योहार हो। और वो यह भी जानते हैं कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब सुहागन से वो बढ़ेगी मातृत्व की ओर, जब कोई एक नया जीवन उनके जीवन में आएगा और एक वो जो आंचल की धार है वो एक उजली धार बनकर एक नई सौगात देगी उन्हें। तो बस यहीं समाप्त होती है दिनकर जी की यह मीठी सी कविता। जय दिनकर, जय भारत।